कुछ ऐसे पक्षी जिनकी आवाज सुनकर तो आप सबके होश ही उड़ जाएंगे, और लास्ट वाले से तो रातों की नींद ही उड़ जाएगी। तो अभी इस वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब कर दो अगर आप अपनी माँ से प्यार करते हो, नहीं तो ये केकड़ा आपको काट लेगा। नंबर 1 ये है पीहा बर्ड। इसकी आवाज किसी एम्बुलेंस के सायरन के जैसी है। नंबर 2 कैसोवेरी। इसकी आवाज रात में बहुत ही डरावनी लगती है, सुनो। नंबर 3 व्हाइट बेल बर्ड। इसकी आवाज किसी जंग के सायरन की जैसी है। नंबर 4 लून। इसकी आवाज तो इतनी डरावनी है जिससे रात को नींद भी नहीं आती। तो कमेंट में बताओ आपको सबसे खतरनाक आवाज किसकी लगी।